इसको प्रेशर देखो भाई, बंदा उड़ जाएगा। इससे आगे जाना तो पॉसिबल ही नहीं है। अब कैमरा पूरा ढक जा रहा है पानी से, हम पूरे गीले हो जा रहे हैं पानी से तो। और हम क्या अभी वाटरफॉल से बहुत ज़्यादा दूर है। यहाँ पे देखो छोटा सा रेनबो भी बन रहा है एक, आपको वीडियो पे शायद दिख रहा हो। और इससे आगे जाना तो मेरे को लग नहीं रहा भाई पॉसिबल हो पाएगा, थोड़ा खतरनाक सीन है भाई ये।